नमस्कार दोस्तों, मैं अंगद कुमार गुप्ता एक बार फिर स्वागत करता हूं मेरे ब्लॉग चैनल पर। तो आज हम पहुंच गए हैं नंदनकानन चिड़ियाघर, जो कि भुवनेश्वर में स्थित है। पूरी दर्शन करने के बाद ये हमारा तीसरा दिन है और आज हम नंदनकानन में प्रवेश कर रहे हैं। ये भारत का दूसरा सबसे बड़ा चिड़ियाघर है। तो आइए एंजॉय करते हैं, देखते हैं। सबसे पहले हमने जिसमें प्रवेश किया तो हमको बाग वाला लाइन दिखाई दिया। बहुत सारे बाग यहाँ पर आपको दिखाई देंगे। तो उसमें हमारा वीडियो यदि आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों में शेयर कर दें।